चलो जंगल से सिटी की तरफ चलती हैं। हाँ, आइडिया अच्छा है। ठीक है चलो। चलो झटपट के मछली मार्केट से मछली चोरी करते हैं। हाँ चलो। हैम सिटी पहुंच गए। लगता है इंसान हमें मारेंगे। क्या करेंगे अब? चलो छुप जाते हैं। मुझे बहुत भूख लगी है, चलो मछली चोरी करते हैं। हाँ चलो। चोर चोर, वो बिल्ली मेरा मछली चोरी करके ले गया, पकड़ो से। चलो भागो। चलो मछली को तालाब में फेंकती हैं। इसमें जान आ जाएगी। ठीक है, देखो, वाह देखो तो। जिंदा